कल चौदहवीं की रात सब शब्द रहा चर्चा तेरा कुछ ने कहा ये चांद है कुछ ने कहा चेहरा तेरा हम भी वहाँ मौजूद थे हमसे भी वो पूछा कि हम चुप रहे हम हंस दिए अरे मंजूर था पर्दा तेरा तेरी सूरत निगाहों में फिरती रहे इश्क तेरा सताए तो मैं क्या करूँ हिंदुस्तान ने कहा अजीज मियाँ आप हिंदुस्तान की नेशनलिटी कबूल करें तो मियाँ साहब ने कहा मैं पाकिस्तानी हूँ मैं जीऊँगा भी पाकिस्तान में मैं मरूँगा भी पाकिस्तान में मन कुं तो मौला फहाज़ा अली मौला जिसका मैं मौला उसका अली मौला ये आपने फरमाया हजरत बाबा फरीद ने असल नाजिन निशानदही पाकिस्तान से आपका होस्ट ए क्यू शेख नाजन कवाली जैसा कि आप जानते हैं कवाली सूफियाना कलाम है और जिस वक़्त हम सूफियाना कलाम सुनते हैं तो हमारी लो अल्लाह सुबहाना ताल से लग जाती है नाज्रन अजीज़ मियाँ कवाल पाकिस्तान का वो लेजेंड जिसको प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस मिला नाज्रन अज़ीज़ मियाँ जिन्होंने कवाली को एक नया अंदाज दिया आज उनकी इक्कीसवीं बरसी मनाई जा रही है और नाजिन हमारे लिए खुशकस्मत ही है कि आज उनके बड़े बेटे अमीर खुसरू हमारे साथ मौजूद हैं तो नाज़िन जानते हैं कि अज़ीज़ मियाँ कवाल के साथ इनका कैसा वक्त गुज़रा और ये अपने वालद साहब को कैसे याद करते हैं असल जी वालक असलम आपका नाम अमीर खुसरू अज़ीज़ मियाँ अज़मर खुसरो अजीज़मिया वैसे तो आपका नाम ही बड़ा खूबसूरत है अमीर खुसरो तो मुझे बताएं कि आपके वालसा प्राइडो परफॉर्मेंस से और, और कवाली को उन्होंने जिस अंदाज़ से पेश किया जी। बड़ा ख़ूबसूरत अंदाज था उनका तो किस तरह उनको याद करते हैं मैं तो ये कहूँगा कि आई जो उनकी याद तो आती चली गई हर नक्श सिवा को मिठाती चली गई ऐसी हस्ती ऐसा आर्टिस्ट दुनिया में बहुत अरसे के बाद पैदा होते हैं और मैं उनके बारे में इतना कहूँगा कि हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा तो वो एक अनमोल आर्टिस्ट थे और उनके साथ मैंने पूरी दुनिया माशाल्लाह एक बार नहीं दसियों बार दस बार मैं अमेरिका अबू के साथ यूरोप लंदन हिंदुस्तान हिंदुस्तान का तो वाक्य मुझे याद आया कि जब दाताली हजवेरी 16 साल आपने हाजिरी करी और फिर पाकिस्तान पाक आर्मी के एक कर्नल थे उन्होंने सुना सुनने के बाद मियाँ साहब को पाकिस्तान पाक आर्मी की तरफ़ से दावत दी गई कि आप हमारे यूनिट्स के लिए प्रोग्राम्स करेंगे और सामान्य लोग अजीज़ मियाँ को फ़ौजी कवाल कह के पहचानते थे, थे कि ये बंदा ये फ़ौज का है क्योंकि ये सन इकहत्तर में जब हमारी फ़ौज ढाके में सिलेंडर हुई तो फिर पता चला लोगों को कि यार ये अजीज़ मियाँ क़वाल है क्योंकि मौलाना को अवसर नहीं आती उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भुटो साहब बैठे थे तो इतला तो नशरियात के विफाक़ी वजी लगे ये तो कहने लगे हसीज़ भाई आप फौज में तो गाते रहे हैं मैं आपको जानता हूँ लिहाजा अवाम आपको नहीं जानती आप ऐसा कीजिएगा कि पी टी वी पर जाइएगा और वो आपकी रिकॉर्डिंग करेंगे मेरा कलाम आपने पेश करना है उस वक़्त आपकी एज क्या थी उस वक़्त मेरी एज पाँच साल की थी मैं अपने अबू के साथ उस वक्त पाँच साल की एज थी जब पहला प्रोग्राम टीवी का रिकॉर्ड हुआ और फिर उसके बाद तेरी सूरत निगाहों में फिर तेरा इश्क तेरा सताई तो मैं क्या करूं? जबरदस्त तो भुट्टो साहब ने कहा सुनने के बाद कि मैं कि थोड़ा सा गुनगुना सकती हैं आ, तेरी तो सूरत नाजिन को पता चले कि अजीज़ मियाँ कवाल का जो बच्चा है जो बड़ा बेटा है वो मेरे सामने बैठा है जरूर जरूर क्यों नहीं, नहीं? मालूम अच्छा हो तो कीमत नहीं देखी जाती अरे मैंने दिल दिया प्यार की हद थी और मैंने जान दी की हद थी मरी गए हम खुली रही आंखें ये मेरे इंतजार की हद थी तोते रिस निगाहों में फिरती रहे इश्क तेरा सताए तो मैं क्या करूँ तेरी सूरत निगाहों में फिरती रहे इश्क तेरा सताए तो मैं क्या करूँ तेरी सूरत ए तेरी रियाजत नाम है तेरी गली में आने जाने का तब्र में तेरा रहना इबादत इसको कहते हैं तेरी सूरत ये तेरी सूरत, ए तेर आईना तुम ना देखो समर कर आईना तुम ना देखो समर कर तुमको अपनी नजर लगना जाए तेरी सूरत ए तेरी मैं तो यूं ही खाक पे उंगलियां फे रहा था जब गौर से देखा तेरी तस्वीर बन गई तेरी सूरत जबरदस्ती तेरी सूरत हे तेरे जबरदस्ती अच्छा मुझे ये बताएं कि क्वाली के साथ जब हम क्वाली सुनते हैं तो उसके साथ हारमोनियम तबला जो ताली है वो उसका रिदम जब तक ना बने तो क्वाली का मज़ा नहीं आता बेशक तो ये कितना ज़रूरी है इसके साथ ये इसमें इस, इस इतना ज़रूरी है कि मैं आपको ये फरमा दूं कि ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी रहमतुल्ला अलैह, और क्योंकि कवाली का जो इतराक है ये जुनैद, तबरेज और ख्वाजा हसन ख्वाजा हसन बसरी रहमतल्लाय ये वहाँ से कवाली यानी कि महफिल समा और कवाली का जो रक़म मिला हज़रत बाबा फरीद शकरगंज हज़र निज़ामुद्दीन तशरीफ़ फरमा थे हज़रत अमीर खुसरो को फरमाया कि खुसरो वो हदीस जो रिसालत माब ने फख्र मौजूदाद ने ताजदार मदीना ने हज के टाइम पे जिल की अठारह तारीख़ अदीर का मकाम पालान शुद्धर के मंबर पर कि खुसरो आज वही हदीस वही हदीस आप कौल बयान करें तो साम जब हज़रत अमीर खसरों ने इस चीज को पेश किया दारा दिल दारा दिल दरदानी हम तुम ताना ना नाना ना, ताना नाना रे या ला ली या ला ली या ला लाला ला रे मनकुन तो वाली मौला तो इस हदीस को सुनने के बाद हज़रत बाबा फरीद शक्कर गंज ने हज़रत अमीर खसरो को पहला कवाल का लकब दिया और ये मैं ज़याउ्दीन बरनी के हवाले से जो सबसे पुरानी तारीख़ जिसको सारे मुतफ़ तमाम उलमा हज़रत तमाम जितने भी हैं सब के सब मुतफ़ हैं कि चवालीस लाख को कलम तैयब ख्वाजा गरीब नवाज ने पढ़ाई इस कवाली का बड़ा मकाम है ये सूफिया इकराम की इबादत है इसके अंदर बड़े बड़े सूफियों ने मनाजर तय किए फनकार तो बड़े आए लेकिन अजी अजीज़ मियाँ जैसा आर्टिस्ट डबल एम एम ए इस्लामिया अच्छा नाज़िन ये बड़ी एक ज़बरदस्त मुझे बात पता चली कि ये डबल अहमियत थे वो अच्छा उर्दू अहमी और मसीह की बात के उन्होंने फलसफे को ऐसे बयान किया हिंदू फ़लासफ़ी को उन्होंने हर चीज़ को क्लियर करते चले गए और बाद में अपने रसालत में आपका शान बयान फरमाई कि जो कुछ भी है मेरे हजूर सरवा के मोहम्मद की जलवा नुमाई ना होती तो दारा इन में रौशनई ना होती खुदा अगर मोहम्मद को पैदा ना को करता कसम है खुदा की खुदाई ना होती और खुदा अगर अली को पैदा ना करता तो मुश्किल ही होती कोशाई ना होता तो अच्छा अमीर खुसो साहब मुझे जानना था कि आपने अभी शुरू में बताया कि आप बहुत से मुल्क घूमे और अपने वाले साहब के साथ मुल्कों मुल्क गए और क्योंकि मुझे अंदाज़ा है कि बाहर लोग कितना इसको पसंद करते हैं है तो आजकल आपके हालात क्या चल रहे हैं मुझे ये बताएं कि जो प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस हमारा इतना बड़ा नाम अजीज़ मियाँ कवाल का उसकी औलाद आज क्या किस हाल में रह रही है आलम तो ये है कि अबू जी ने वालिद साहब ने पाकिस्तान में करोड़ों की जायदाद हमारी रावलपिंडी में है जिसपे दूसरे भाइयों ने कब्ज़ा कर रखा है और उन लोगों ने कब्ज़ा किया है जो मियाँ साहब की औलाद नहीं है लेकिन हम खामोश बैठे रहे क्योंकि मुझे थ्रेड दिया हुआ था कि अगर आप ज्यादा बोलेंगे तो आपको शूट कर दिया जाएगा साहब की दो शादियां हैं हमारी पहली वालदा दूसरी वालदा पांच बच्चे अपने पीछे से लेकर आई थी स्टेटमेंट दी थी जंग फॉरम्स को कि ये पांच बच्चे ले पाले, इनको मैंने सिर्फ सहारा दिया था ये मेरी औलाद नहीं है पांच बच्चे जो पीछे से आए थे वो काबिज हुए बैठे हुए हैं करोड़ों की जायदाद पे और हम दर बदर फिर रहे हैं इस मुल्क के अंदर बहुत अफसोस से मुझे कहना पड़ता है कि हमने इस पाकिस्तान के लिए कितनी खदमात की हम जहाँ भी गए अमेरिका गए यूरोप गए पाकिस्तान का नाम पहले आता है कि पाकिस्तान के फनकार अजीज़ मियाँ अपने फ़न का मुजाहरा पेश कर रहे हैं तो हमारे साथ हमारे लिए कुछ सहूलतें की जाए मैं हकूमत पाकिस्तान से भी गुज़ारिश करूँगा मैं वज़ी अजम इमरान ख़ान को भी ये कहूँगा कि फ़नकार हज़ारों साल के बाद पैदा होता है उसके लिए कुछ करें आप वरना जो कौमें अपनी भूल जाती हैं रास् वो फना हो जाती हैं दुनिया में उनका नाम नहीं रहता लिहाजा इस बुज़र्गान दीन के सिस्टम्स को हमने लेके चले हैं और हम ये चाहते हैं कि वज़ी अजम इस चीज़ का नोटिस लें कि जो नाजायज़ कब्जा जिन लोगों ने कर रखा है हमें वो जगहें मिलें अब हम बेसहारा किराए के घर पर रह रहे हैं हमारे साथ ज्यादाती हो हमें थर्ड दिया जाए कि आपको मार दिया जाएगा करोड़ों की जायदाद के लिए हाँ जी इस हुकूमत में तो मैं नाजिन ये बताना चाहूँगा कि बड़ा इनका विजन है कि इस वक्त नाजायज़ कब्ज़ा ग्रुप जितने भी हैं उनके खिलाफ एक क्रैकडाउन चल रहा है तो मैं चाहता हूँ कि अगर हुकूमत पाकिस्तान या अरबाब आला ये बात सुन रहे हैं तो प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस हमारे क्वाली को जो सूफिया निकलाम को जिन्होंने इतना ज़बरदस्त किस्म का अपने कलाम के साथ जिंदा रखा अजीज़ मियाँ कवाल ने तो उनके बच्चों के लिए अगर उनकी कोई दाद रसी हो सकती है तो मेरी ख्वाहिश है कि इस चैनल की वसात से उन तक बात पहुँचे और आला काम तक अंबिया की सवारी चली ये सवारी छुए जाते बारी चली, रहमत बाएं फरिश्तों की रात, रात छिड़कते चले जिसके खुशबू से रस्ते लहकते चले चांद तारे गे चमकते चले क्या रह आज की रात है और नबियों को ये मरतबा ही नहीं आज पे कोई गया ही नहीं ऐसा रुतबा किसी को मिला ही नहीं जैसा रुतबा तेरा आज की रात सामी सवारी अर्श पे पहुंची देने वाले ने क्या दिया लेने वाले ने क्या लिया समाप्त हो उस तरफ रहमत हक के जौहर खुले इस तरफ से शिफात के दफ्तर खुले कह दिया देखें भैंस के दर खुले मांग जो मांगना आज की रात शह की उम्मत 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 गुनाहगार है बख्श दे बख्श दे बख्श दे मेरे मालिक तू गार है फिर कहा अपने माँ पारे नबी, तू मेरा चांदा और तारे नबी, ऐसा घबराना है मेरे प्यारे नबी, ऐसी जल्दी ही क्या आज की रात लुत्फ जब के देखेंगे सारे नबी, तेरी उम्मत में बरसेंगे रहमत मेरी बख्श दूंगा कि हमत में उम्मत तेरी, तू वादा मेरा आज की रात और तू ना मुझसे अलग मैं तुझसे अलग जो तुझसे गया वो मुझसे गया जो तुझसे मिला वो मुझसे मिला बस यही बस आज की रात फिर कहा कि नहीं जल वो मेरा देखे जो तुझे देखे वो मुझे देख ले मैं तुझे देख लू तू मुझे देख ले देख देखने का मजा आज की रात है सुभान Allah, सुभान अल्लाह ही जाने सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह आपने याद करा दिया जी अपने वाले सब की यादों को ताज़ा कर दिया और ज़बरदस्त किस्म का आ, ये इस वक्त जो समा बांध दिया था आपने मैं नाजरन से कहना चाहूँगा कि ये है नाज्रन ये वो पहचान है जो बड़ा आदमी होता है उसकी औलाद भी बड़ी होती है और अमीर खुसरो ने यह साबित किया कि ये अजीज़ मियाँ कवाल के बड़े साहबजादे हैं उनको खराज तहसीन पेश करते हैं इस चैनल की वसात से और उनके चाहने वालों को जो करोड़ों उनके जो दिलों में वो रहते हैं आज भी इक्कीसवीं बरसी में आ, अजीज़ मियाँ कवाल को जिस तरह उनके बड़े साहबजादे अमीर खसरु ने उनको खराज तहसीन पेश की हम इनको मुबारकबाद देते हैं और जो करोड़ों दिलों की धरकन थे और आज भी हैं आज भी कवाली को ज़िंदा रखे हुए हैं और आज भी लोग उनको सुनते हैं तो नाजिन जाते जाते निशानदही पाकिस्तान की तरफ से मैं ये अपील करूँगा अलकाम को कि इनकी जो दादरसी कीजिए और इनके बारे में जो इनके खदेश हैं जो इनके आ, जो आ, इनकी जायदाद पर जो कब्जा कब्ज़ाया हुआ है तो नाजिन व़ीर अजम पाकिस्तान सदर पाकिस्तान से नाजिन ये वो लोग थे जिनको आपने प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस दिया दियादारती अवार्ड से नवाज़ा तो नाजिन उनके लिए उनकी दादरसी होनी चाहिए चाहते जाते पाकिस्तान हमें तुमसे प्यार है